पिछली वीडियो में हमने आपको बताया ओबेरा टेस्ट क्या होता है। इस वीडियो में हम आपको बता ASSR टेस्ट क्या होता है, क्यों जरूरी है और कैसे किया जाता है। बने रहिए इस वीडियो में अंत तक हमारे साथ। मैं शोएब, ऑडियोलॉजिस्ट एंड स्पीच लैंग्वेज पैथोलॉजिस्ट, रजिस्टर्ड अंडर रिहेबिलिटेशन काउंसलिंग ऑफ इंडिया। मैं आज आपको बताऊंगा ASSR टेस्ट क्या होता है। ASSR ऑडिटरी स्टेडी स्टेट रिस्पॉन्स, ये बिल्कुल पेनलेस और सेफ होता है। इसमें पेशेंट के एक्टिव रिस्पॉन्स की ज़रूरत नहीं होती है। ASSR टेस्ट के ज़रिए हम ये पता लगाते हैं कि कान से दिमाग तक जाने वाला ऑडिटरी पाथवे अलग अलग फ्रीक्वेंसीज पर कितना साउंड डिटेक्ट कर पा रहे हैं। ASSR टेस्ट किसके लिए ज़रूरी है? नवजात शिशु, छोटे बच्चे जो PTA टेस्ट में रिस्पांस नहीं दे पाते हैं, वे पेशेंट जिनके PTA टेस्ट का रिजल्ट रिलायबल नहीं होता है। बेरा टेस्ट से एग्जैक्ट हियरिंग लॉस का लेवल नहीं पता चलता है, तो उसको लेवल को कंफर्म करने के लिए ASSR टेस्ट करते हैं। कॉक्लियर इम्प्लांट मैपिंग के लिए, हियरिंग एंड प्रोग्रामिंग के लिए, सेवियर टू प्रोफाउंड हियरिंग लॉस वाले पेशेंट के लिए। BERA टेस्ट आपका एग्जैक्ट हियरिंग थ्रेशोल्ड नहीं बताता है, वो अनुमान लगाता है कि आपका हियरिंग थ्रेशोल्ड इतने डीबी के आसपास होगा। लेकिन ASSR टेस्ट में आपका हियरिंग थ्रेशोल्ड एग्जैक्ट कितना है ये पता चल जाता है। टेस्ट कैसे किया जाता है? ASSR से पहले पेशेंट का शांत रहना या सोना बहुत ज़रूरी होता है। उसके बाद माथे पर और कान के पीछे साफ करके इलेक्ट्रोड का प्लेसमेंट किया जाता। फिर कान में इंसर्ट ईयरफोन या हेडफोन पहनाते हैं और मशीन से साउंड स्टिमुलस कान में दिया जाता है। फिर मशीन रिस्पांस को रिकॉर्ड करती है और टेस्ट का रिजल्ट आ जाता है। हियरिंग लॉस छोटा लगता है, लेकिन असर पूरी ज़िंदगी पर पड़ता है। अगर आपको सुनाई देना, बोलना, निकलना, चक्कर आना, कान में सीटी बजाना से रिलेटेड कोई भी परेशानी है तो आप दिए हुए नंबर पर कंसल्ट कर सकते हैं। थैंक यू फॉर वॉचिंग दिस वीडियो।